अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स वेलकम टू माय चैनल बलूचिस्तान बर्ड्स। व्यूवर्स, ये रहा हमारा आई फ्लैट का पेयर। मैंने सोचा आपको पेयर देखा माशाल्लाह। ये रहा व्यूवर्स हमारा आई फ्लैट का पिजन, और इसकी आंखें देखें माशाल्लाह, किस तरह की आंखें हैं माशाल्लाह। ये रहे इसकी आंखें माशाल्लाह, आप देख सकते हैं व्यूवर्स, इसकी आंखें हैं। और उसके पर चेक करें व्यूवर्स, इस तरफ के पर मैंने काट दिए। पेयर वाले आई फिलर्स को मैंने एक पेयर दिया है मादी माशाल्लाह, आपको भी दिखाऊंगा। उस पेयर के साथ मैंने जोड़ी तोड़ दी थी। इसके पैर पर भी माशाल्लाह बाल है। ये इसकी मादी आपको दिखाता हूँ मैं। ये माशाल्लाह मादी इसको बहुत मारा था पहले, तो आपने इसका वीडियो भी देखा है। इसके सर पर अभी बाल उगने शुरू हो गए हैं, और इसकी आंखें देखें माशाल्लाह। ये इसकी आंखें हैं माशाल्लाह, इस तरफ भी देखें, इसके पर देखें। और इसकी दुम चेक करें, और इसके पैर भी चेक करें कैसे से। व्यूअर, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दिए गए बेल के आइकन को भी दबाएं, ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगली वीडियो में, अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।